फ्रेंड्स, अमेरिकन बुल्ली आप लोग देख सकते हो। क्वालिटी आप लोग देखिए, ये ब्लू कलर में है और फुल हैवी में है। बच्चे आप लोग देखिए। आप में से किसी फ्रेंड्स को अगर ये अमेरिकन बुल्ली परचेज़ करना हो तो दिल्ली के वज़ीराबाद में अवेलेबल है फ्रेंड्स। मेल की जो कीमत है वो 20,000 और फीमेल की 18,000 और एक 16,000 में भी है फीमेल। आप लोग क्वालिटी देख सकते हैं। अमेरिकन बुल्ली की जो पहचान होती है फ्रेंड्स, ये जो इसके मसल वगैरह होते हैं, ये चीज़ देखा जाता है। आप लोग नीचे दिए गए मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप लोग एक देख सकते हो अमेरिकन बुल्ली, एकदम पंच फेस में, हैवी बोन। क्वालिटी आप लोग देख सकते हो, फुल्ली हैवी में है ये फ्रेंड्स। और ये 25 डेज़ ओल्ड है फ्रेंड्स। अमेरिकन बुल्ली जो होता है ना फ्रेंड्स, उसके ये मज़ल देखे जाते हैं। जो ये है अभी हेड वगैरह आप देख सकते हो, बिल्कुल पंच फेस में। और क्वालिटी तो आप लोगों को दिख ही रहा होगा ये। और मेरे पास इसके 4 मेल 4 फीमेल है। कई बार मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि मेरे को अमेरिकन बुल्ली बोल के पिटबुल दे दिया। तो फ्रेंड्स, पिटबुल और अमेरिकन बुल्ली में फ़र्क ये होता है कि जैसे आप लोग ये देख सकते हो, जो इसका जो फेस है उसके बाद यहाँ से थोड़ा हैवी में जा रहा है। तो अमेरिकन बुल्ली हैवी में होता है और पिटबुल का थोड़ा सा लंबा होता है, बस ये फ़र्क होता है। और आप लोगों को अभी और दिखाता हूँ। ये आप लोग देख ही सकते हो इसकी क्वालिटी वगैरह जो भी है। और फ्रेंड्स, ये दिल्ली के वज़ीराबाद में अवेलेबल है। आप में से कोई भी फ्रेंड्स इसे परचेज़ कर। क्वालिटी आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये बच्चे अभी 25 दिन के हैं और ये अभी सेरोलैक पे है ये बच्चे, और रॉयल कैनल फीड पे है। और बहुत ही नोटी बच्चे हैं ये, बहुत ही ज़्यादा। और ये फ्रेंडली डॉग होते हैं फ्रेंड्स। और बुली सबसे ज़्यादा अमेरिकन बुली में ब्लू का डिमांड सबसे ज़्यादा है।